जी हेलो जी सत श्री अकाल जी सारे। सो दिस इज सोनू गुप्ता फिटनेस यूट्यूब चैनल और की हाल चाल थोड़े सारे दे। सो अज थोड़ी जी वीडियो लेट हो गई है जी आफ्टर। हाँ जी ठीक है भाई, ठीक है जी। तो टाइम हो गया जी अज थोड़ी जी मैं गल की भी थोड़ी जी वीडियो लेट हो गई है। 11 दिन बाद वीडियो आ रही है। सो वो थोड़ा जहा सॉरी बिकॉज थोड़ा जहा मैं बिजी सीगा। तो अज आप गल करांगे गुरु प्रसादम सीरीज़ दे विच बारी आई है जी अज थोड़ा लिक्विड की, ठीक है ना। थोड़ा आप लिक्विड की गल करांगे और ये वीडियो बनानी बहुत जरूरी है क्योंकि आह टाइम आ जिस वे मैं वीडियो बना रहा क्योंकि सीजन चेंज हो रहा है, गर्मी तो सर्दी आ रही है। तो वो बहुत सारे लोगों को जुकाम सर्दी खांसी छाती में जिदा बलगम वगैरह जमती है। सो ये सब प्रॉब्लम का सलूशन अज मैं लैके आया, ठीक है जी। गल तो इत्थे होने जा रही है जी कंठ अमृत की। बट कंठ अमृत एक सिरप है जी, जिन्होंने पता हो, जिन्होंने नहीं पता उन्होंने मैं दस दिना। कंठ अमृत एक सिरप है तो कंठ अमृत कवात सिरप और रेसिपी अमृत सिरप। सो ये तिना वैसे तो गल तो आप करेंगे कंठ अमृत की, बट ये तिने जी इन्होंने अपने गुरु प्रसाद में सिरप आ वो एक ही प्रॉब्लम लिए जोड़े है यूज़ होंगे, ठीक है जी। सो ये तिने वरते जाते हैं कि इन्होंने तिना के गुण कंठ अमृत कवास सिरप और रेसिपी अमृत, ठीक है जी। सो इन्होंने तिना के की गुण तो की किदा आप वरतना। सो ये सिरप है जी या ये जोड़े सिरप है तिने ये सुक्की या बलगम वाली खांसी दमा हो जिन्होंने अस्थमा हो सर्दी जुकाम में बहुत ज़्यादा ये फायदेमंद है, ठीक है जी। ये सिरप साड़ी जी साह दी नाड़ियाँ है उन्होंने ओबवियसली खोल के कफ को साफ करता है तो जी साह की तकलीफ है उन्होंने ये सही करता। सो जिन्होंने साह की तकलीफ हो वैसे तो उन्होंने कवास सिरप प्लस अजकल जिदा हुण एक इन्फॉर्मेशन तुहानूं होर देनी है इस वीडियो के कि 28 अक्तूबर को शरद पूर्णिमा जी होने जा रही है, महाराज जी का समागम आप करना है, ठीक है जी। तो वो शरद पूर्णिमा के खीर प्रसाद आ रहा जी, ठीक है जी। तो खीर प्रसाद साढ़े को इस वे अवेलेबल भी है तो जोड़ा कोई बंदा लेना चाहता वो लै सकता, ठीक है जी। तो ये 28 अक्तूबर को आप खाना है और बनाना तुहानूं खुद पैना है और खाना किद्दां है वो तुहानूं एक पैक होना है वो दस दिता जाना, ठीक है जी। मैं तुहानूं शो अप कर दिना की है, एक सेकंड मैं लैके आना जी हुण रुको। आ देखो आ वाला है जी, ठीक है खीर प्रसादम, ठीक है जी। ये इस साल का 2023 का है जी, आ गया साढ़े को जो लेना चाहता लै सकता। प्राइस इसका है 160 रुपीज़, ठीक है 160 रुपये। तो कुछ दिन पहला तो बुकिंग तो रहा बट हम साढ़े को आ चुका है तो असं तुहानूं ये अवेलेबल करवा देवांगे, साढ़े को मिल जाना। तो जोड़ा भी लेना चाहता नीयर मेरे इस गुरु प्रसादम जिस चब्बेवाल सेंटर और इस्लामाबाद सेंटर जो नीयर ये वीडियो देख रहा सो वो ये आके साढ़े को परचेज कर सकता जी, ठीक है। तो अपनी जी प्रॉब्लम हैगी है तुहाडी उन्होंने तुसीं दूर कर सकते हैं, ठीक है जी। तो वैसे भी ये खा ही लेना चाहिए क्योंकि साल के एक बार सानूं ये अवेलेबल होना, उस तो बाद सानूं ये अगले साल 2024 मिलना। सो ये है जी कंठ अमृत रेसिपी अमृत और कवास सिरप तिने चीज़ां। वैसे फंक्शन तो इन्हों का तिन ही है, बस तिन इन्होंने बनाए हुए बट फंक्शन ये एक ही करते हैं, ठीक है जी। सो लेना इन्हूं किद्दां है कंठ अमृत नूं तुसीं 5 तो 10 मिलीलीटर गर्म पानी में पा के दिन में 3-4 बार लै सकते तुसीं, ठीक है जी। बाकी कवास और रेसिपी अमृत वो 2-2 ढक्कन तुसीं सवेरे शाम पी सकते हैं, सवेरे दोपहरे और शाम 3 टाइम तुसीं लै सकते हैं, ठीक है जी। सो ये सी जी अज की गलबात और अज का टॉपिक। सो हुण मैं तुहानूं मिलूंगा अपने नैक्सट टॉपिक के विच, तब तक लिए थैंक यू वेरी मच। वीडियो नूं जरूर शेयर करा करो अच्छी लगे तो, और लाइक कमेंट जरूर करो ताकि तुहाडा जिहड़ा शेयर की हुई है वीडियो वो किसी होर एक नवे गुरु प्रसाद में जिन्हें जरूरत हो किसी नवे बंदे तक पहुँच सके, ठीक है जी। सो वो साडा सारिਆਂ ਦਾ जिहड़ा हैगा वो फायदा और एक सेवा है, ठीक है जी। तुसीं प्रचार वधिया ढंग कर सकते हैं वीडियोज़ में शेयर करके। सो थैंक यू वेरी मच, लव यू ऑल। सोनू गुप्ता फिटनेस जिंदाबाद। टेक केयर ऑफ योरसेल्फ, बाय बाय। और मैं मिलूंगा तुहानूं अपने नैक्सट टॉपिक के विच, तब तक अपना ध्यान रखो सारे ने। बाय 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 बाय, थैंक यू।